नमस्कार एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल इंग्लिश फॉर ऑल। दिस इज़ मनीष राय। आज प्रस्तुत है वर्ग 12 की पोएट्री स्वीटेस्ट लव आई डू नॉट गो। जी, 12वीं की पोएट्री स्वीटेस्ट लव आई डू नॉट गो की समरी। बच्चों, इस समरी को आप अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिखने की कोशिश करें, लिखने की आदत डालें। अगर एक बार आपने समरी को लिखने की आदत डाल ली तो मुझे उम्मीद है कि आप परीक्षा में भी समरी को ढंग से लिख पाएंगे और अच्छे अंक ला पाएंगे। तो आइए इस समरी की शुरुआत करते हैं। बच्चों, आपको पहले से ही पता है कि स्वीटेस्ट लव आई डू नॉट गो ये जॉन डन की रचना है। ये जॉन डन जो कि एक मेटाफिजिकल पोएट थे। तो आइए वो क्या कहते हैं समझते हैं। स्वीटेस्ट लव आई डू नॉट गो इज़ अ ब्यूटीफुल पोएम रिटन बाय जॉन डन। बच्चों, स्वीटेस्ट लव आई डू नॉट गो एक बहुत ही खूबसूरत सी कविता है जिसको जॉन डन ने लिखा है। इन दिस पोएम, इस कविता में द पोएट लव्स इज बिलव्ड वेरी मच। इस कविता में कवि अपनी प्रेमिका से, बिलव्ड से बहुत ही ज़्यादा प्रेम करते हैं। बट वन डे, लेकिन एक दिन, ही इज़ गोइंग समवेयर, लेकिन एक दिन कवि कहीं जा रहे हैं। एंड हिज बिलव्ड इज़ वेरी सैड, और उनकी प्रेमिका बहुत उदास है। एंड डिस्टर्ब्ड, और बहुत ही परेशान है। ओवर दिस पार्टिंग, इस जुदाई पर उनकी प्रेमिका बहुत ही उदास और परेशान है। ही एश्योर्स हर, जॉन डन अपनी प्रेमिका को भरोसा दिलाते हैं दैट ही विल रिटर्न सून जस्ट एज द सन कम्स बैक एवरी मॉर्निंग। जॉन डन अपनी प्रेमिका को भरोसा दिलाते हैं कि वे वैसे ही लौट आएंगे जैसे प्रत्येक सुबह सूर्य लौट करके आते हैं। सो डोंट शेड टीयर्स, इसलिए तुम आंसू मत बहाओ। दिज टीयर्स विल मेक हिम वीक, तुम्हारे आंसू मुझे कमज़ोर बनाएंगे। एंड वेस्ट माई लाइफ, और मेरे जीवन को तबाह कर देंगे, मेरे जीवन को बर्बाद कर देंगे। ही रिमाइंड्स हिज बिलव्ड, जॉन डन अपनी प्रेमिका को याद दिलाते हैं दैट ट्रू लव नेवर डाइज, कि सच्चा प्रेम कभी मरता नहीं है। ओनली बॉडी डाइज, केवल शरीर की मृत्यु होती है। द सोल रिमेन्स इमोर्टल, आत्मा अमर रहती है। एंड ट्रू लव ड्वेल्स इन द सोल्स ऑफ लवर्स। जॉन डन कहते हैं कि सच्चा प्रेम जो होता है ना, वह प्रेमियों के आत्मा में बसता है, और आत्मा की मृत्यु नहीं होती है, आत्मा अमर रहती है। सो इवन डेथ कैन नॉट टेक हिज लव अवे फ्रॉम हर, इसलिए मौत भी मेरे प्यार को तुमसे अलग नहीं कर सकती है। दस द पोएट एक्सप्रेसेस इज डिवाइन लव, इस प्रकार से जॉन डन जो कवि हैं ना, अपने पवित्र प्रेम को एक्सप्रेस करते हैं, व्यक्त करते हैं फॉर हिज बिलव्ड, अपनी प्रेमिका के लिए। एंड सेज दैट लव इज इमोर्टल, और आगे कहते हैं कि प्रेम जो होता है ना, अमर होता है। कहने का मतलब है बच्चों कि स्वीटेस्ट लव आई डू नॉट गो एक बहुत ही खूबसूरत सी कविता है जिसको जॉन डन ने लिखा है। इस कविता में जॉन डन कहीं जा रहे होते हैं तो उनकी प्रेमिका उनके चले जाने की बात को जान करके बहुत उदास और बहुत ही परेशान हैं। वे अपनी प्रेमिका को एश्योर करते हैं, भरोसा दिलाते हैं कि वे लौट आएंगे जैसे हर सुबह सूर्य लौट करके आते हैं। इसलिए मेरे जाने पे तुम आंसू मत बहाओ, तुम्हारे आंसू मुझे दुर्बल कर देंगे, मुझे कमज़ोर कर देंगे और मेरे जीवन को तहस नहस कर देंगे। ही रिमाइंड्स हिज बिलव्ड, वे अपनी प्रेमिका को याद दिलाते हैं कि सच्चा प्रेम जो होता है ना, ये कभी मरता नहीं है, केवल शरीर की मृत्यु होती है। और सच्चा प्रेम जो होता है ना, वह प्रेमियों के आत्मा में बसता है, और आत्मा की मौत नहीं होती है, आत्मा अमर होती है। इसलिए मौत भी मेरे प्यार को तुमसे छीन नहीं सकती। इस प्रकार से कवि अपने पवित्र प्रेम का इजहार करते हैं अपनी प्रेमिका के प्रति, और कहते हैं कि सच्चा प्रेम जो है ना, ये अमर होता है। तो ये रही बच्चों स्वीटेस्ट लव आई डू नॉट गो नामक कविता की समरी। इसको आप 2, 3, 4 बार लिखने की कोशिश करें। अगर आप ऐसा करते हैं तो समरी पे आपकी पकड़ अच्छी होगी, परीक्षा पे भी आपकी पकड़ अच्छी होगी, और जब परीक्षा पे आपकी पकड़ अच्छी होगी तो परीक्षा परिणाम पर भी आपकी पकड़ अच्छी होगी। इसी शुभेच्छा के साथ जय हिंद।